Hello everyone, I'm Amandeep Sethi with a very interesting topic for today. Lawnmower parent. Lawnmower हम सब ने सुना है, ये वो एक मशीन होती है जो बहुत ही आसानी से हमारे लॉन को क्लीन करती है। और इसी तरीके के जो पेरेंट्स हैं वो और कुछ नहीं करते, अपने बच्चों की ज़िंदगी से हर वो छोटे छोटे कांटों को रिमूव करने की कोशिश करते रहते हैं। Yes, none of the parents are ever wrong because they want best for their children. But do we realize what we are doing? No, because we feel whatever we are doing the best. True, yes, very correct. But ये जो पेरेंट्स हैं इनको एक छोटी सी बात समझ नहीं आती है। आज तो आप अपने बच्चों के लिए हर काम कर दोगे, हर एक परेशानियां उनकी ज़िंदगी से हटा दोगे, क्या ये बच्चे कभी बड़े नहीं होंगे? क्या इन्हें ज़िंदगी में कॉम्पिटिशन्स का सामना नहीं करना है? क्या ये बच्चे कभी अपने आप आत्मनिर्भर नहीं होंगे? ये सब होना ज़रूरी है और इसके लिए प्लीज़ अपने बच्चों को आप विजिल करें, आप उन पे ध्यान दें, उन्हें देखें, लेकिन हर एक चीज़ में जो बोलते हैं ना, ईच एंड एवरी एक्शन विच दे आर डूइंग, काइंडली डू नॉट इंटरफेयर। अगर बच्चा खाना खा रहा है तो तुमने स्पून अच्छे से पकड़ा है तो चलो मैं तुम्हें खिला देता हूँ। होमवर्क अच्छे से नहीं कर पा रहे हो, मैं साथ में हाथ पकड़ के करा देता हूँ। ये सब चीज़ें हम सब ने करी हैं, लेकिन जब हमारे बच्चे टॉडलर थे। पर कुछ ऐसे पेरेंट्स से मैं हमेशा मिलती हूँ जो आज भी शायद 9th-10th में उनके बच्चे पहुँचने के बावजूद भी उनको रोड तक क्रॉस करने नहीं देते, उन्हें चॉइस ऑफ फूड नहीं करने देते, दे कैन नॉट इवन चूज देयर क्लोथिंग। प्लीज़ let your child grow. They all need your love, your cooperation. Your love and cooperation is which is more required than your interference. 100% interference. Birds भी होती है ना, जब छोटे होते हैं ना तब बीक से अपने बच्चों को खाना खिलाती हैं, लेकिन जब बड़े हो जाते हैं तो घोंसला तोड़ के उन्हें बाहर उड़ने के लिए प्रेरित करती हैं। तो हम बर्ड से भी सीख सकते हैं। अपने बच्चों का ध्यान रखें, उन पर पूरा ध्यान रखें, लेकिन उन्हें इतना फ्रीडम दें कि वो अपने डिसीजंस ले सकें। क्योंकि ये नहीं कह रहे कि वो डिसीजंस हमेशा करेक्ट होंगे, लेकिन अगर वो गलत डिसीजंस भी लेंगे तो एटलीस्ट उनके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा और वो ज़िंदगी जी सकेंगे। कोई भी पेरेंट्स ज़िंदगी भर अपने बच्चों के साथ नहीं रहता है और ये अटल सच है। इसको समझें, अपने बच्चों को जीने दें और उन पे रिलाई करें, उन पे कॉन्फिडेंस बनाएं और उन्हें कहें कि अगर गलत भी हो रहा है कोई बात नहीं, इस बार ही गलत हुआ है, कभी ना कभी तो सही होगा। उन्हें गिर कर सीखने दें, बट उसके लिए उन्हें चलने देने की फ्रीडम आपको देना पड़ेगा। थैंक यू, स्टे ब्लेस्ड, स्टे हैप्पी, लव यू ऑल।